आज हम रेस लगाने लगे हैं। देखिए हाथी, भालू, शेर और गाय। अब हाथी राजा देखते हैं क्या करता है, पार कर पाता है कि नहीं। चल हाथी राजा, घूम मत, सीधा चलो चलो चलो, कहीं नीचे ना आ जाना। भागो, नहीं भागना। चलो अभी भाग जाते हैं। हाँ, पहला स्टेप पार कर लिया हमने। अब इस साइड टर्न हो जाओ हो जाओ हो जाओ। हाँ गुड। अब वेट करो हाथी राजा, वेट। भागो, नहीं भागना। चलो अभी भाग जाते हैं। देखिए समुद्र में नहीं गिरना है। हाथी राजा, हाथी राजा। अभी हाथी राजा हमारा निकल गया। अब देखिए हाथी राजा पहुंचने वाला स्टेप पर। वेरी गुड, निकलो निकलो निकलो। हाँ, अब हम पहुंच गए इस पार। सही तरीके से पहुंच गए हम। हाथी राजा पहुंच गया। बालू की बारी है। बालू डर रहा है, कोई बात नहीं, जंगल में तो बहुत उछलता है। अब भागेगा, देखो दौड़ दौड़ के जाने की तैयारी है। भागो भागो, चलो भाग जाओ भाग जाओ भाग जाओ भाग जाओ। हाथी वाले रास्ते को चुना है इसने भी। चलो भाग गया भाग गया। पानी में जाने की सोच रहा है क्या? चलो चलो चलो, धीरे धीरे धीरे। गुड गुड गुड। अब भागो, अब टर्न कर लो। गुड बॉय। धीरे धीरे निकल रहा है, पहुंचने वाला। इसका मतलब हाथी पार कर लिया और बालू ने भी पार कर ही लेगा। बहुत अच्छा है हमारा बालू। अब मैं धीरे से बालू बालू भागो, बालू बालू मेरा बालू। गुड, बालू भी जीत गया। विनर। अब आई शेर की बारी। देखते हैं शेर कहीं इसके नीचे ना आ जाए। शेर यार, ओ शेर मर गया। अब गाय की बारी है। जय गौ माता। अब तुम ही इस पार कर सकते हो। मेलबॉर्न, पहला स्टेप तो गाय माता सोच सोच के पीछे की तरफ आ गया। अब आगे की तरफ। गुड गुड, चलने लगी चलने लगी। गाय ने अब रास्ता अलग वाला ले लेते हैं। गाय ने अलग रास्ता ले लिया। देखते हैं इस हथौड़े से बच पाते हैं कि नहीं। अय्या, ए हथौड़े पे लगी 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 लगी। उड़ गया।